गोरखपुर के मोहद्दीपुर में विद्युत कर्मचारी मोर्चा संगठन के कार्यकर्ताओं ने वेतन वृद्धि की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन किया। इंकलाब जिंदाबाद, मोर्चा संगठन जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मोर्चा संगठन जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मोर्चा संगठन जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, आवाज दो। इन संगठन कार्यकर्ताओं की मांग है कि इनकी वेतन वृद्धि को बढ़ाया जाए और इनकी मांगों को शीघ्र ही पूरा किया जाए। वहीं मीडिया कर्मियों से बात करते हुए विद्युत कर्मचारी मोर्चा संगठन के अध्यक्ष ने कहा कि पिछली बार भी हमारे विद्युत अधिकारियों से वार्ता हुई थी, लेकिन जो मांगे हमारी थी वह मांग मानी नहीं जा रही है। इसी के विरोध में आज हम लोग पूरे प्रदेश में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। आज हमारा ये धरना आंदोलन का द्वितीय चरण है। पहले चरण में हम लोग ने जनप्रतिनिधियों के पास गए और जो पूर्व में विद्युत प्रबंधन से हमारी सहमति बन गई थी संगठन की, उन मांगों को भी अभी तक मूर्त रूप में जारी नहीं किया गया है और सिर्फ वादा हो रहा है और वादा खिलाफी भी हो रही है, चूँकि आदेश उस पर जारी नहीं हो रहे हैं। वेतन विसंगति इसमें सबसे बड़ा मुद्दा है, जिसमें 6600 ग्रेड पे हमारे पूर्व साथियों को मिल चुके हैं, लेकिन इधर नए साथियों को 6600 ग्रेड पे ना देके उसी पद पे 5400-4800 के दो ग्रेड पे दिए जा रहे हैं, जो कि न्याय सिद्धांत के विरुद्ध है। और हम मांग करते हैं कि जो हमारा मूल ग्रेड पे है उसको 4200 करते हुए प्रथम समयबद्ध वेतनमान 4800, द्वितीय 5400 और तीसरा 6600 ग्रेड पे समानता के आधार पर किया जाए पूरे प्रदेश के कर्मचारियों में, ताकि ये 6600 ग्रेड पे अभी मात्र मुख्यालय कार्यालय और अकाउंट्स विंग को और अभी हाल ही में अभी उत्पादन में दिया गया है, जो कि गलत है। एक पद पर समान कार्य का समान वेतन होना चाहिए, ये हमारा विशेष मुद्दा है। इसके साथ ही 2000 के बाद भर्ती हुए कर्मचारियों की पेंशन जारी की जाए, जैसे कि पूर्व के कर्मचारी हमारे पाते थे। हमारे ये बिजली विभाग एक इकलौता विभाग है जिसमें हर जगह पूरे प्रदेश में 2004 तक पेंशन मिला, यहाँ 2000 में ही बंद कर दिया गया। तो हम समान रूप से हमारा ये है कि 2000 के बाद जितने भी नियुक्त कर्मचारी हैं उनको पेंशन की सुविधा दी जाए, जैसे पूर्व के कर्मचारियों को मिल रही है, GPF की कटौती हो उनकी।